स्वागत करते हैं आपका हमारे नए वीडियो में। क्या आपने कभी सोचा है कि आप क्यों खर्राटे लेते हैं? आखिर इसका कारण क्या है? जानिए आज के इस वीडियो में कि खर्राटे आना कैसे हमारे शरीर की स्थिति, नींद की गहराई और स्वास्थ्य से जुड़ा हुआ है। जब हम सोते हैं तो हमारी विभिन्न शारीरिक प्रक्रियाएं कम हो जाती हैं। और हाँ, आप सही सोच रहे हैं, खर्राटे भी इसी कड़ी में एक होते हैं। आइए इस रोमांचक यात्रा पर चलते हैं, जिसमें हम खर्राटों के पीछे के वैज्ञानिक तथ्यों का पता लगाएंगे। खर्राटों की बात करने में शर्माने की जरूरत नहीं। हम सभी के साथ होता है, हमें बस इसे समझने की जरूरत है। अगर आप अपने खर्राटों का समाधान चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। पार्ट 2।